فَيُدَاعِ فَلَهُ أَدْعَافًا كَثِيرًا صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسول النبی الکریم الرؤوف الرحیم قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیبہ مخبرا و عامرا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلی علی السلام و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ ہم دو سرات کے بعد میں نہایت واجب الاحترام میرے بزرگوں میرے دوستوں اللہ رب العزت کا لاتعداد اور عظیم شکر ہے کہ اس مالک کائنات اس خالق کائنات نے آج پھر ایک مرتبہ ہم سب کو مل بیٹھ کر اپنی راہ میں خرچ کرنے والے بندوں میں سے شمار کیا۔ سامعین محترم، قرآن مجیدہ ایک آیہ مبارکہ پڑھنے کا شرف حاصل کیا ہے، زیادہ وقت نہیں لوں گا۔ ابھی عثمان بھائی نے کہا تو میں نے کہا کہ چند ایک باتیں آپ احباب کے دوست گزار کروں گا کہ جو رب انسان کو مال دیتا ہے، توجہ کے ساتھ نہیں تو گفتگو پر آپ نے توجہ رکھنی ہے۔ ایک بات یہ ہے، یہ جملہ بڑا قیمتی ہے کہ جو رب مال دیتا ہے، یعنی مال دینے والا کون ہے؟ رب ہے، ٹھیک ہے۔ انسان کی سوچ مختلف ہوتی ہے، یعنی انسان جب کچھ نہیں ہوتا تو وہ یہ کہتا ہے کہ یا اللہ مجھے مال عطا فرما، جب کچھ بھی نہیں ہوتا۔ تو جب رب دے دیتا ہے تو پھر وہ یہ کہتا ہوا سنائی دیتا ہے، یہ تو میری اپنی محنت ہے، یہ جو کچھ میں نے کمایا ہے یہ میری محنت ہے۔ لیکن وہ غافل انسان یہ نہیں سوچتا کہ ایک وقت ایسا بھی تھا کہ جب تیرے پاس کچھ بھی نہیں تھا، یا تو وہ انسان اپنی محنت سے اوپر آتا ہے یا تو اپنے باپ دادا کی کمائی کھاتا ہے۔ تو وہ غافل انسان، تو کچھ ان میں سے خوش نصیب ایسے بندے بھی ہوتے ہیں کہ جو کہتے ہیں کہ مولا جو کچھ دیا ہے وہ تیرا ہے، جو کچھ تو نے دیا ہے وہ تیرا ہے۔ اور منزل الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، جو آیت مبارکہ پڑھنے پڑی ہے کہ رب تعالیٰ فرماتا ہے کہ منزل الذی، کون ہے تم میں سے یقرض اللہ قرضا حسنا، کہ جو اللہ پاک کو قرض حسنا عطا فرمائے، جو اللہ پاک کو قرض حسنا عطا فرمائے، یعنی قرض اللہ پاک کو دے۔ اور پھر کیا ہوگا، جب وہ اللہ پاک کو قرض دے دے گا تو اللہ پاک جب اس قرض کو واپس کرے گا تو اضعافاً کثیرا، کہ اللہ پاک اسے بڑھا چڑھا کر اس کو واپس کرے گا، اللہ پاک اس کو بڑھا چڑھا کر واپس کرے گا۔ اب سوچنے والی بات یہ ہے کہ وہ قرض کون سا ہے جو ہم رب تعالیٰ کو دے، انسان کو دیتے ہیں، اگر انسان کو قرض دیں تو اس پر اگر منافع واپس لیں تو وہ سود ہو جاتا ہے، وہ سود ہو جاتا ہے۔ لیکن رب تعالیٰ فرما رہا ہے کہ قرض حسنا جو مجھے عطا کرو۔ اب رب پاک ہے کہ رب کو قرض کیسے دیں، رب مطلب کسی بھی ایسی کنڈیشن سے جو انسان کرتا ہے اسے پاک ہے، تو پھر رب کو قرض حسنا کیسے دیں؟ تو علماء فرماتے ہیں اس آیہ مبارکہ کا مفہوم یہ ہے کہ جو بندہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے تو اللہ کے غریب مستحق بندوں میں یا ایسے فلاحی کاموں میں خرچ کرتا ہے تو اللہ پاک اس بندے کو جتنا وہ خرچ کرتا ہے اس سے کئی گنا واپس ادا کرتا ہے، اس سے کئی گنا واپس ادا کرتا ہے۔ یہ انسان غلط سوچتا ہے کہ اگر ہم نے رب کی برگاہ میں دے دیا تو کمی آ جائے گی، یہ انسان کی سوچ بالکل ناقص ہے کہ اللہ کی برگاہ میں دے دیا تو وہ کم ہو جائے گا، وہ کبھی کم نہیں ہوتا۔ رب کا قرآن ہمیں کہہ رہا ہے، قرآن سے آگے کوئی چیز نہیں ہے، قرآن سے آگے کوئی چیز نہیں ہے، رب کا قرآن ہمیں یہ کہہ رہا ہے کہ انسان اگر تو میری برگاہ میں دے گا، میرے بندوں کو دے گا، فلاحی کاموں میں دے گا، یا کوئی رستہ بنوا دے گا، کوئی قبرستان میں کام کروا دے گا،
कोई सदका जारिया करेगा तो वो तेरे लिए कमी का बायस नहीं बनेगा, बल्कि वो तेरे लिए ज्यादती का ही बायस बनेगा। और सामीने मोहतरम, ये जो आप आज इकट्ठे हुए हैं, ये जो अमल है, बस आखिरी हदीस मुबारक, ये जो अमल है ये कोई छोटा अमल नहीं आप कर रहे, ये आप खुशनसीब इंसान है, ये आप खुशनसीब इंसान है। कितना बड़ा गांव है, कितना बड़ा गांव है, यकीन माने जो इसमें हिस्सा डालते हैं फलाई कामों में, वो खुशनसीब हुआ करते हैं इंसान, क्योंकि वो चंद उन खास बंदों में से, चुने हुए बंदों में से होते हैं जिनको अल्लाह पसंद कर लेता है कि तेरा जो माल है वो पाक माल है, और पाक माल ही अल्लाह की राह में लगा जाता है। ये याद रखना मेरी बात, हमेशा हमेशा वही माल अल्लाह की बरगाह में आता है जो पाक माल होता है। और समीने मोहतरम, बात सख्त है लेकिन कर दी मैंने। और याद रखना, सदका जारिया के बारे में हदीस मुबारक आपको सुना के बस उसके बाद एंड करूंगा। समीने मोहतरम, ये सदका जारिया क्यामत वाले दिन, आपने हदीस मुबारक बार बार सुनी होगी कि तीन चीजें काम आएंगी, तीन चीजें काम आएंगी। एक जो इंसान के अमाल है वही काम आएंगे, उसके बाद वलद साले है, और जो तीसरी चीज है वो सदका जारिया है। वो सदका जारिया है, ऐसा सदका देकर इंसान जाए जो ता क्यामत उसको सवाब मिलता रहे। तो ये जो काम है ये सदका जारिया में आता है। एक बार आपने अपनी रकम कब्रिस्तान में लगा दी, जब तक कब्रिस्तान मौजूद है, और उस एजेंडे में जो कब्रिस्तान का है वहां मस्जिद का कयाम भी मौजूद है। और याद रखना, अल्लाह के घर को बनाना और बाकी जो वहाँ वुजू हो गया या वो नलका लगा है या जितने भी काम हुए हैं, ये सदका जारिया में आते हैं। जब तक इंसान उससे फायदा उठाते रहेंगे, आप अगर मर भी गए तो आपकी कब्र पर रब की रहमत का नजूर होता रहेगा। और अल्लाह पाक की बरगाह में दुआ है कि अल्लाह पाक हमें इस नेक और फलाही काम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमान रहीम। इयाका नअबुदु वइयाका नस्तईन। सदकल्लाहु अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम सारे दोस्तों, बाबा बुजुर्गों, बहुत शुक्रिया कि तुसा अपने कीमती वक्त कढ़िया और इस प्रोग्राम में शामिल हो। असल जी इस दफा दावत देने का अंदाज सौ ऐसा कि असा इतमाही दावत दी कि असा ईद वाले दिन सारे लोगों की दावत दी ताकि किसी ना कोई इतराज ना रहे। माजी असा यह होना सा कि कुछ लोग ऐसे असा भी नहीं बुलाया, इस वजह से हाजिर ना हो सके। और सब तो पहले मैं इस चंदा इकट्ठा करने के अंबल को भी थोड़ी जी दसना चाहता। यकीनन ये चौथा साल है सा ना, और चार साल तो सा इस प्रोसेस में चाह कि लोगों को असा पैसे मंगने पे कब्रिस्तान। यकीन कर सो कि ये इस कायनात ना मुश्किल तरीन काम है। यानी अगर माड़े को पूछो तो जिंदगी सब तो औखा काम कि है, तो मैं तुम दसा ईमान नाल कि सिर्फ और सिर्फ किसी शख्स को पैसे गिने के किसी शख्स किसी जगह लाना, चंदा गिनना, उसकी मुतमिन करना, उसकी इतमाद दिलाना कि ताड़ी रकम जी है वो तलका जगह लगनी थी और जानदारी लगनी, ये बहुत मुश्किल काम है। लेकिन ये नामुमकिन नहीं है। इसकी मैं नामुमकिन ता ना समझना कि जिले तुसा अपनी जात वास्ते किसी को जाने। मिसाल है, अगर मैं जाना आप जरा को आप जी माड़ी जरूरत है मेरी 2000 कर दो, ये आसान लगना ना कि मैं आफजरा क्या कहूँ, वो आफजरा आखी सकते हैं ठीक है तुम मैं ना देना जी। ये मिकी तकलीफ देसी चीज कि मैं आखिर मिकी इन्हें ना कर सकता। लेकिन इस अमल में जल्द मैं किसी को जाना वो मिकी चंदा नहीं दे सकना, तो मिकी जरा बराबर तकलीफ नहीं होनी, बल्कि मैं उसने इस दिले दुआ करना मालिक इसने पैसे जड़े वो अपनी बरगाह कबूल फरमा कि इसनी दौलत जी है इस रात लगी जाए। और जड़े लोग थोड़े देने, यानी मिसाल है अगर किसी ने घर में बोतल लाना और बोतल चाने से जो जाने तो उसने 10 रुपये होने, तो ये चीज़ भी मिगी कोई तकलीफ नहीं देगी, क्योंकि मैं समझना कि कोई भी रकम जी तुसा को लै वो जब तक अल्लाह ना चासी ना तुसा उसने राह खर्च ना कर सके। तो जिसरा हजर गल की कि ऐसा नहीं खुश नसीबी है कि असा नहीं जी दौलत है उसने तो कुछ हिस्सा मुख्तलिफ प्रोजेक्ट जो होने उन्हें खर्च हो जाना, जिस तरह ग्रां च होर काम होने, बाकी असा दरसा देने, जुम्मे नमाज दिखाई देने, ये सारी खुशनसीबी है। वरना इतनी दौलत इंसान कमाना मरने तक
जिसकी कैलकुलेटर करे तो खुद पागल हो जाए कि यार मैं करोड़ों रुपए कमाई रहा, मैं लखा रुपए कमाई रहा, लेकिन उस अल्लाह ने दा बहुत थोड़ी रकम खर्च की क्यों। बहरहाल जो भी असा खर्च करने अल्लाह उस ना असा की बेशुमार अजर देसी। दूसरे नंबर पर असा कब्रस्तान पर छने जी कि अलहमदुल्ला मैं कल तू बहुत खुश हाँ कि जल्द कल मैं कब्रस्तान अपने पूरे खानदान वाल गया तो यकीन कर सो कि दूरू कब्रस्तान तक क्या था उसने बेशुमार लोग से यह रुझान है जरा आहिस्ता आहिस्ता वैल पौना पा। यानी अगर असा पिछले 8 साल चले जा या मजीद 10 साल पिछले चले जा तो असा ने कब्रस्तान लोग अगू जाने से जब किसी मैयत की दफन कर जाना उस तू बाद बहुत कम लोग हैं गिनती अगला गिनी सकते जो लोग कब्रस्तान जाने से। अज अलहमदुल्ला असा इस काम की बदौलत लोगों ने अंदर एक रुझान पैदा होया, एक दिलचस्पी पैदा हो अगर जल्द जाने तखने के कम होना पाया इस खातर फिर असा नलतावन नहीं करने पे। अल्लाह ने हुक्म दसा अपने कमें की इस दफा उसकी जी बाउंड्री का कम है वह अलहमदुल्ला मुकम्मल करी कर सा जी असा की सब तू अहम जरूरत है। जब तक असा उसकी सील ना कर सा उसने अंदर किसी किस्म की इन्वेस्टमेंट जाया। अगर असा कोई कंस्ट्रक्शन करने हैं, कोई रोड अंदर बनाने हैं, जनाजा गाह बनाने हैं, वो सारी बेकार है, ऐसी गंदी जगह मैं उसकी इस दफा सील कर सा फिर अंदर वाला काम जरा पूरा जो शामिल है उस सारे पता इंशाल्लाह फिर अगर कर सा। दूसरे नंबर पर पिछले साल असा कुछ फंड जो है अपरे कब्रिस्तान भी दिता सर। अपरे कब्रिस्तान के असा 50,000 रुपये दिता सर और उस 50,000 च अलहमदुल्ला असा 110 फुट दीवार जी है वह मुकम्मल की। अपरा कब्रिस्तान रकबे ने लिहाज का थोड़ा मतलब 2 से 2.5 कनाल जमीन है या 3 उसमें इंशाल्लाह इस दफा जरा उसकी फंड दे सा उसने नल वो भी बंद हो जाए फिर इंशाल्लाह उसने अंदर जरा काम है वो शुरू कर सा। मैं सारे की रिक्वेस्ट करना चाहना इस वीडियो की बनाने का मकसद है कि जो लोग नहीं शामिल हो या दुनिया के किसी कोने भी थे मैं उन्हें दसना चाहना कि तुसा जो पैसे माड़े दर भेजने हो ना तुसा ने भेजने तो बाद जिम्मेदारी खत्म हो जाए। क्यामत तक अगर इसकी कोई जिम्मेदारी है तो वह इस बंदे नहीं हो क्योंकि इसना हिसाब देना दुनियावी या तुसा की देई सकना जेड़ा अल्लाह की देना यह मैं देना तुसा को मालिक नहीं पूछा ला कि उस्मान जे तुसा उस्मान की जो पैसे दिते से वो खाई गया और तुसा को पूछी तुसा दिते कितने से अगला हिसाब माड़े को किता जा सी कि जो तुकी मिले से तू उन्होंने कह किया। यकीन जो लोग पैसे देने वो इस मकसद असर देने और मैं उन्होंने पैसों की पूरी ईमानदारी खर्च करना माड़े पर इस कमे के दौरान मुश्किल तो आना कि तकरीबन हर दफा इल्जाम में एक नया वर्जन रखना यानी जो कोई काम करो पैसों का जो के पैसे बन तो उसमें सारे तो अहम चीज जी होनी पर इल्जाम लग रहे हैं एक नया वर्जन है जो सारे शेयर करना चाहना यह माजी में नहीं सुनया क्योंकि मैं हूँ इस साल कंस्ट्रक्शन शुरू की कर सारे आखने की समान अपने घर ना कम जोड़ा है वह कब्रिस्तान के पैसों का नंबर वन। नंबर टू के एक और इल्जाम है कि उस्मान पैसे की नहीं क्या बैंक च रखी देना तो उसने प्रॉफिट रखना है जो लोग थोड़ा बहुत बैंक की समझने बैंक में लख पिछे 600 रुपया देना अगर 4 लख में रखना तो महीने ना मैं 2400 रुपया मिल सी और 2400 रुपये की मैं क्या कर सा और उसने इस बात यह है कि मैं इस पैसे ने एहतियात करना पा कि जो पैसे देने कट्ठे करने करेंसी की रिप्लेस करने बड़े नोटा उस तो बाद पैसे किरे नहीं जाने ना ये माड़ी जिंदगी लगने ना माड़े कमां लगने ना किसी और जगह बल्कि उही कैश उही नोट जड़े बाकायदा जिथा जिथा खर्च होने में करना इस तो ज्यादा मैं बंदे तो मैं कोई सफाई ना दे सकना और ना ही यह हो ही सकना कि लोग 100% मुतमिन हो जाए सिर्फ यह है कि तुसा सारे की अज इकट्ठा करने का मकसद यह है कि तुसा नैक्सट असा ने कब्रस्तान ने स्पीड हो सो जड़ा बंदा भी ऐसी कोई गल बना जी कब्रस्तान की नुकसान बचाने तो तुसा बिल्कुल खामोश नहीं रहना बल्कि उसकी आखना तू असा नाल जुल उस्मान ने कर जुड़ने बल्कि दो चार बंदे और भी कट्ठे करने यार उसने को पूछने जी तू गल आखना है पा इसना क्या हल है और उसने कोई जवाब ना आया तो फिर असा ताड़ी गल मनी जा सकता मेरा ख्याल है कोई तुसा नाल नहीं चला क्योंकि जेड़े लोग ये गुफ्तगू करने ना कब्रस्तान के बारे यकीन करो उन्होंने जिंदगी अमली जिंदगी के अंदर सिफर कारकर्दगी होनी कौम वास्ते अगर उन्होंने पूरी जिंदगी ने ज्यादा कंसो तो सिफर पर खलते उस जदू जो काम होसी उन्होंने इही राय होसी जी उन्होंने हूँ राय मैं अल्लाह की जवाब दें इसने इस बात में तुसा लोगों की जवाब दें कोई बंदा भी किसा टाइम नहीं किसा भी
वेला ची कहे सारा हिसाब किताब उस मा उस साल ना पिछले साल ना या उसको पिछले साल ना क्रॉस कर ही सकना चेक कर सकना इंशाल्लाह अगर किसी किस्म की पैसों के अंदर कोई भी किसी किस्म की कमी पेशी हो सी मैं जिम्मेदार हाँ मेरे भरा जिम्मेदार हैं मेरी आने वाली नस्ल जिम्मेदार है इंशाल्लाह मैं पूरी ईमानदारी कोशिश करना पाया कि किसी किस्म की इस तरह की किस्म ना बढ़े अल्लाह ने मेरे फिलहाल ऐसा कोई रखा नहीं सा जरा तावन करन लगे हो अल्लाह सुना कबूल करे और अल्लाह सा सारे की साबित कदम रखे मैं अज जी गुफ्तगू करना पाया पिछले चार साल तो नहीं की उसकी वजह है कि एक खास किस्म की सोच जी है वो इस प्रोजेक्ट ने अगेंस्ट जरा काम करनी थी और वह सोच जी है इस कमे की शायद कदा ना रोकी सके क्योंकि जेडे इ सोच रखने लेना मैं उन्होंने आखना कि सिर्फ और सिर्फ सत्त या दस बंदे हो सकते सत्त या दस बंदे हो सकते लेकिन जेडे इस कमे की सपोर्ट करने लेना सैकड़िया च सोवा च जेडे ऐसे लोग हैं कि जो मैं फोन करी जाने समान इच्छर तक बोतल नहीं पहुंची असाने पैसे छोड़ प्लीज तुम जल्दी करो क्या करो तो जो मैं वो तकना था जो उधर तकना तो मैं फिर समझी जाना कि इन्होंने किस्मत भी की है जो कुछ बाने दूए नंबर पर असा हूँ इंशाल्लाह इसकी कट्ठा कर सारी रकम की उसने उस बाद सारा बजट बनाई फिर असं तकने कि अपरे कब्स्तान की कितना बजट दे सकते हैं और निचले कब्स्तान की कितना बजट दे सकते हैं इसने उस बाद असा एक जरा सब तू ज्यादा कैश वाला गला उसी वो इतना बैठे सब तू बड़े बंदे को खिलवासा फिर असा कैश गिनसा सारे का बहुत शुक्रिया बहुत मेहरबानी मैं रिक्वेस्ट करना दोबारा कि असा नया स्लोगन है कि 10 रुपये दो या 10 लाख दो कोई तुसा की इतराज नहीं करने लगे थोड़े दिते ही अलग लेकिन तुसा इस प्रोग्राम में शामिल रहो शामिल रह सो तो इसनी बरकत पैसी तुसाने उस पैसे ना असानी कमे बरकत पैसी कोई बंदा अल्लाह की तौफीक तो ज्यादा खर्च नहीं कर सकता बहुत शुक्रिया जी अल्लाह हाफिज نحمد رب و نصلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم آج کا یہ جو فنکشن عثمان شاہ صاحب نے منعقد کیا ہے اس میں سال کے بعد یہ غلے کھولے جاتے ہیں یہ آپ کی امانت ہوتی ہے جو یہ انتہائی ایمانداری کے ساتھ ریکارڈ کو مینٹین رکھتے ہوئے قبرستان کے کام پہ سر چڑھتے ہیں अगर आप 4-5 साल पीछे चले जाएं, तो कब्रिस्तान में अपने आबाओ अजदाद की कोई भी कब्र ढूंढ नहीं सकता था एक खौफनाक जंगल था कब्र तक पहुंचने में भी दुश्वारी थी जंगल था बिल्कुल झाड़ियाँ और कीकरियाँ आज अल्हम्दुलिल्लाह एक खूबसूरत कब्रिस्तान है तालीम का दिन था एक गहम गहमी थी लोग फातेहानी के लिए किए तो ये अल्लाह ताला ने इनको किस नेक काम के लिए चुना है अल्लाह ताला चुन लेते मुझे वो इशफाक अहमद एक अदीब थे सकालत उनकी बात याद आती है वो टांगे में बैठे हुए जा रहे हैं फरमाते हैं खुद रास्ते में एक जगह टांगा रुका एक गरीब आया तो उन्होंने जेब में हाथ डाला फिर रोक लिया तो साथ एक बुजुर्ग बैठे हुए थे उन्होंने कहा इशफाक यार दे दो इसको कुछ कौन सा तूने अपने पल्ले से देना है दिए में से ही देना है तो यह उनकी इंतहाई कीमती बात थी कि दिए उगे में से देना है तो आप पे अल्लाह ताला का बड़ा करम है पैसे ज़रूर दिया करें अभी उस्मान अली शाह साहब ने जो नया ऐलान किया है कि 10 रुपये से ले कर 10 लाख तक दे सकते हैं आपके घर बच्चे हैं बड़े लाडले बच्चे हैं लाडला बच्चा 200-300 रुपये खा जाता है और जेड़े वाला बच्चा 50 के लगभग खा जाता है तो ज़रूर इसमें हिस्सा डाला करें यह आपकी अमानत है दूसरी ख़ास बात ये अल्लाह अकबर आज के दिन हमारे मोहतरम हमारे बहुत ही प्यारे बड़े भाई और उसके मामू चाचू सरदार अदरीस हुसैन शाह साहब मरहूम इस फंक्शन में मौजूद थे और सारा फंक्शन उन्हीं की ज़ेर सदारत चल रहा था तो मैं जनाब अलामा कारी आफज सैयद सकंदर हुसैन शाह गिलानी साहब से रिक्वेस्ट करूँगा कि जब आप दुआ फरमाएं तो उनको भी इसाले सवाब करेंगे बहुत शुक्रिया जी खुदा हाफिज अस्सलाम वालेकुम
ठीक हो गया बस ठीक।